जब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। इंजन स्मूथ हो गया है, वो जो बहुत ज़्यादा आवाज़ आती थी वो आवाज़ नहीं आती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं राज शर्मा स्किल्स ऑटोमोबाइल के इस यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। जिस गाड़ी पर काम कर रहे हैं वो है स्विफ्ट, और गाड़ी का प्रॉब्लम ये है कि जब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। बैरिंग की आवाज़ है। मैं आपको सुनाता हूँ आवाज़ कैसी है। स्टार्ट करना बेटा गाड़ी। ये थोड़ा एक्सीलेटर गया, बस बंद कर दो। आप लोगों ने देखा कि कितनी ज़्यादा आवाज़ है। जब ये गाड़ी अगर रोड पर चलती है तो हॉर्न बजाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये गाड़ी इतना आवाज़ खुद करती है कि पीछे वाले को पता चल जाता है हाँ कोई गाड़ी आ रही है। ये और बात है कि पीछे वाला ज़्यादा डर जाता होगा, बट कोई बात नहीं। इस गाड़ी का जो प्रॉब्लम है, ये जो आवाज़ आ रही है, इसका सोल्यूशन जो है वो इसके बैरिंग में है। क्योंकि यहाँ पर जो बेल्ट लगती है, यहाँ पर काफ़ी सारी पुल्लियाँ होती हैं, काफ़ी बैरिंग्स होते हैं। सो अभी हम इसको खोल कर चेक करते हैं कि एक्चुअली कौन सी बैरिंग में आवाज़ है। जहाँ तक मेरा डाउट है कि इसके जो टेंशनर बैरिंग जो होता है उसमें आवाज़ होगी, बट कंफर्मेशन के लिए अभी हम इसको ओपन करते हैं और फिर इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो हमने जिसका टेंशनर बैरिंग है ये खोला है। ये वाला पुराना है, ये काफ़ी आवाज़ कर रहा है, बहुत कड़क भी घूम रहा है। इसके बाद ये इसका है, ये एकदम स्मूथ है, तो ये न्यू है। अभी इसको फिटिंग करते हैं और देखते हैं कि वो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। सो गाइस, हमारा जो टेंशन पुल्ली था वो चेंज हो गया है और इंजन स्मूथ हो गया है। वो जो बहुत ज़्यादा आवाज़ आती थी वो आवाज़ नहीं आती है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा कि इन केस फ्यूचर में अगर आप ऐसे सिचुएशन में फंसे कि बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है तो आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम इन गाड़ियों में टेंशनर पुल्ली जो होती है उसका बैरिंग ख़राब हो जाता है। तो आप उसे चेंज कर सकते हैं और ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए। आपके जो फ्रेंड्स हैं जिनके पास कार हैं उनके साथ शेयर कीजिए ये कार के DIY। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। मैं आप लोगों के लिए ऐसे ढेर सारे वीडियोज़ लेकर आता रहूँगा। थैंक यू।